जय जिनेंद्र दोस्तों, मैं हूँ धर्मशेमी। आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूँ हमारी YouTube चैनल में। आज मैं आपके लिए कुछ बातें करने वाला हूँ। आज 14 जनवरी है। आज मकर संक्रांति दिवस है। आज मैं आप सबको उसी बारे में बात करें। नाउ लेट्स स्टार्ट। सबसे पहले हैप्पी मकर संक्रांति। आज के दिन आपको पता है मकर राशि इसमें जाता है। मैं उसके बारे में आपको ज़्यादा कुछ नहीं बोलना। आज मैं आपसे कुछ ऐसी बात करने वाला हूँ। आज के दिन है ना, पतंग उड़ाते वो अच्छा है आज के लिए आपको। क्यों? क्योंकि एंजॉयमेंट है और आप और एक तरफ से भी बना सकते हो। सबके साथ मिठाई बांटो, खुशियाँ बनाओ, क्योंकि खुशियाँ बांटने से मिलती है। और मैं आपको और एक चीज़ कहना चाहता हूँ। आज के दिन कुछ ऐसे बर्ड्स रहते हैं, पक्षी सब पंख कट कर मर जाते हैं। कुछ ऐसा एक इंसिडेंट हुआ है जो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। ये देखो, एक ऐसा पक्षी था उसके बेटे को भूख लगी। आप देख ही लो, मैं आपको क्या बताऊँ। कुछ इस तरह। माँ, माँ, बहुत भूख लगी है हमें, खाना दो ना। हाँ माँ, बहुत भूख लगी है, खाना दो ना। बच्चों, मैं क्या करूं? आज मकर संक्रांति है। दाना लेने जाऊं तो कैसे जाऊं? माँ, बहुत भूख लगी है, अब रहा नहीं जाता, खाना दो ना। मेरे बच्चों, मैं अभी दाना लेके आती हूँ। मकर संक्रांति। अरे लपेट लपेट, अरे काट काय पोचे। ओ, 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 मैं फंस गई हूँ पतंग की डोर में। मेरे पंख में अटका है तलवार की धार सा माचा। मैं छटपटा रही हूँ, दर्द से तड़प रही हूँ। खून बह रहा है मेरे शरीर से। आसमां और धरती के बीच में लटक रही है मेरी जान और अटक रही है मेरी सांस। बचाओ मुझे घर जाना है, मुझे घर जाना है। मेरे मासूम बच्चे भूखे हैं, वो मेरा इंतजार कर रहे हैं। है कोई जो मुझे बचा। देखा आपने कैसा हुआ उसके साथ, कैसा वो अटक गया बेचारा। ऐसा एक पक्षी की बात नहीं है, सिर्फ बहुत सारे पक्षी है जिसको वो अटक जाते हैं और मर। थोड़ा पतंग चगाते हो, उसमें आप थोड़ा ध्यान रखना, कैसे थोड़ा किसको लगे ना। और ऐसा नहीं पक्षी की बात है, इंसान के भी गले कट जाते हैं, आपने देखा नहीं है। और कुछ तो मर भी जाते हैं। उनको कुछ ना, ऐसी थोड़ा संभाल के चगाना। और मैं आपको और क्या बोलूँ, आज के दिन इतना ही काफ़ी है। तब तक गुड बाय, जय हिंद।